CH, SH, TH, TH, D, CK, QU, NG, AI, double IE, OA, UE, double O, double O, OU, OI, AR, OR. now revise double sounds with ma'am. Sounds CH, ch, SH, sh, TH, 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 d, CK, k, QU, qua, NG, ng, AI, a, double IE, I, OA, O, UE, UU, double O, double O, OU, ow, OI, oi, AR, ER, OR. अब मैम हिंदी में साउंड बोलेंगी, मैम साउंड बोलेंगी और आपको लेटर नेम लिखना है, उस लेटर का नेम लिखना है। मैम साउंड बोलेंगी छ, CH, श, SH, थ, TH, द, TH, क। जब मैम बोलेंगी 2 लेटर का तो आप लिखेंगे CK, क्योंकि ये 2 लेटर से मिलके बनता है। क्व, QU, NG, ए बोलेंगे तो आप AI, IE, OA, UE, OO, OU, OI, AR, OR। तो देखा, मैम ने साउंड बोला, आप लेटर नेम लिखेंगे।